का कोई स्नोमैन नहीं गए पिघल एकदम नहीं। चलो जो ऐसे ऐसे जल बनती जाती है बना ही रही हूँ। किसका स्नोमैन बनाते हैं? इसका नहीं बनेगा कुछ नहीं। फर्स्ट स्नोमैन है तेरा ये। तुझे भी शिमला गया था तब बनाया था तूने वहाँ पे स्नोमैन बनाया तूने वीडियो तो भेजी थी मुझे। ये नहीं है स्नोमैन ढेर है ढेर। कुछ तो है ये। आंख लगा दे इसको बन जाएगा। इसके बाद फटाफट दरवाजा बंद। इसके बाद सीखना पड़ेगा हीटर। मनु बारिश इतने ऑक्सीजन बनाई एड़ा बोलिया तो तीन आसो इतनी वीडियो और बनानी। इतने हम लाए ऑक्सीजन वाला हीटर। बड़े बुद्धू मनु एकदम बोले मम्मी आने लगी बाहर। मैं बोले मैं क्या बोले याद गिन रही तो सुन।